हाजिर हैं एक और वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्लेनमार्क द्वारा बनाया गया एस्कोरिलेस ड्राइव के बारे में। एमआरपी की बात करें तो ये 78 रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर पे आपको आसानी से मिल सकता है। इसके कंटेंट की बात किया जाए तो इसमें लीवर सल्ब्यूटामॉल एम्ब्राडॉल तथा गाबापेंटिन मिलाकर इस ड्रग को बनाया गया है। यूजेस की बात कर लें तो ये बच्चों में होने वाले खांसी, कंजक्शन होने पे, फेफड़े जकड़न, वाल्व फेज सूजन आदि में इस ड्रॉप का उपयोग किया जाता है। बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा ड्रॉप माना जाता है ये। और इसी तरह से हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक अवश्य करें। बहुत बहुत धन्यवाद।